माँ की कमी इंसान ही नहीं बल्कि जानवर भी महसूस करते हैं। प्यार खून से नहीं एहसास से बनता है। सच कहते हैं लोग, माँ के बिना दुनिया में कोई अपना नहीं होता है। इस छोटे से बंदर ने इंसान को इंसानियत सिखा दिया। दिल हर जीव के पास होता है, बस भाषा अलग होती है। इस छोटे से बंदर ने इस गुड़िया को अपनी माँ समझ लिया है और उसी में अपनी पूरी दुनिया देख ली है।